हेलो दोस्तों, अब हम जानेंगे टॉप 5 गीली कफ वाली खांसी के सिरप के बारे में। टॉप 5 गीली खांसी का सिरप। पहला ब्रोजेडेक्स। दूसरा ग्रिलिक्टस बीएम। तीसरा बेनाड्रिल। चौथा मुल्तानी कुका। पांचवा आस्था काइंड एलएस। ये सभी सिरप गीली खांसी के लिए बहुत ही उपयोगी है। इसको अपने डॉक्टर के बताए अनुसार लेना अनिवार्य है। ये सभी सिरप कफ को बाहर निकाल के म्यूकस को आराम दिलाता है, जिससे खांसी जल्दी ठीक हो जाता है। सुबह शाम खाने के बाद उम्र के हिसाब से लेना अनिवार्य है। धन्यवाद। ऐसे ही दवाइयों के विशेष जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।